हेलो गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। एसएससी के द्वारा अभी अभी दो न्यू इम्पॉर्टेंट नोटिस जारी की गई है। आइए नोटिस की बात करते हैं। इसके लिए चलेंगे हम अपने ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर। ये ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लें। किसी भी लेटेस्ट अपडेट को सबसे पहले यहाँ पर शेयर किया जाता है। तो देखिए, दो नोटिस यहाँ पर जारी हुआ है। आपको नोटिस यहाँ पर पढ़ के दिखाते हैं। आप देखेंगे तो यहाँ पर 5 जुलाई का डेट पड़ा हुआ है। क्या नोटिस है? कंडक्ट ऑफ स्टेनोग्राफर ग्रेड सी लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन 2017 स्किल टेस्ट। मतलब 2017 में स्टेनोग्राफर ग्रेड सी का जो हुआ था उसी का जो है क्या है, ये डिपार्टमेंटल जो है स्किल टेस्ट है। दिया गया है एसएससी एनआर, ठीक है, नॉर्थ रीजन इज गोइंग टू कंडक्ट स्किल टेस्ट स्टेनोग्राफर ग्रेड सी। मतलब 2017 का है ये। इसका जो स्किल टेस्ट आपका होगा 9 जुलाई संडे का होगा, ठीक है। जो है क्या सीबीटी एग्जाम में क्वालिफाई है उन्हीं का 9 जुलाई को स्किल टेस्ट होगा। और ये एनआर रीजन का है, ध्यान दीजिएगा। द कैंडिडेट्स आर देयरफॉर रिक्वेस्टेड टू कीप अ रेगुलर वॉच ऑन द वेबसाइट एसएससी नॉर्दर्न रीजन फॉर फर्दर अपडेट दिस रिगार्ड एंड डाउनलोड ई कॉल एडमिट कार्ड। यहाँ पर आपको ई कॉल लेटर और एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, लेकिन एसएससी की वेबसाइट पर नहीं, आपको एनआर एसएससी की वेबसाइट पर आपको ये देखना है और रेगुलर विजिट करते रहना है, ठीक है। चलिए अगले नोटिस की बात कर लेते हैं। अगला नोटिस यहाँ पर जो दिया गया है ये देखिए, ये भी इसी से रिलेटेड है। इस नोटिस में क्या लिखा गया है देखिए, ये भी 5 तारीख का है। कंडक्ट ऑफ एनुअल डिपार्टमेंटल टाइपिंग टेस्ट स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट। यहाँ पर ये वर्ड दिया गया, कितना वर्ड पर मिनट रहेगा। एग्जामिनेशन 2022 एंड टाइपिंग टेस्ट एंड टेस्ट फॉर सम पोस्ट ऑफ सिलेक्शन है। मतलब ये जो सिलेक्शन पोस्ट फेज 8 है उसकी बात हो रहा है। 8 एंड 9 दोनों एग्जामिनेशन की बात हो रहा है, टाइपिंग और स्टेनोग्राफी। दिया है द एनुअल डिपार्टमेंट टाइपिंग टेस्ट स्टेनोग्राफी। यहाँ पर जो आपका कंडक्ट होगा ये 8 जुलाई को होगा। कहाँ कब होगा भाई? 8 जुलाई को कंडक्ट होगा। दूसरा पॉइंट दिया गया है 36 कैंडिडेट्स हैव आइदर आर फर्निश्ड देयर मोबाइल नंबर आप कंप्लीटेड मोबाइल नंबर। मतलब ये बहुत सारे, मतलब 36 ऐसे कैंडिडेट हैं वो अपने मोबाइल नंबर नहीं दिए गए। फर्दर 345 कैंडिडेट्स देयर डिपार्टमेंट्स हैव नॉट फर्निश्ड। और इसमें से 345 ऐसे भी हैं जो अपने डिपार्टमेंट को ईमेल आईडी पर प्रोवाइड नहीं कराए हैं। देयरफॉर रेस्पेक्टिव डिपार्टमेंट कैंडिडेट आर रिक्वेस्टेड टू कीप अ रेगुलर वॉच ऑन द वेबसाइट। मतलब आपको अपने डिपार्टमेंटल वेबसाइट को रेगुलर विजिट करना है। और यहाँ पर नॉर्दर्न रीजन की बात क्या है, फॉर फर्दर अपडेट इन दिस रिगार्ड एंड डाउनलोड ई कॉल लेटर एडमिट कार्ड। मतलब आप इसको चेक करते रहें। 6 कैंडिडेट्स ऑफ सिलेक्शन पोस्ट फेज 8। मतलब फेज 8 जो है एसएससी का, उसमें 6 कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिसमें 4 कैंडिडेट इंग्लिश हिंदी टाइपिंग फॉर दी पोस्ट कोड यहाँ पर दिया गया है। 1 कैंडिडेट जो है इंग्लिश हिंदी टाइपिंग यहाँ अलग पोस्ट कोड दिया गया है और 1 कैंडिडेट यहाँ पर जो है इनका अलग है। 13 कैंडिडेट हैव आल्सो बीन इंक्लूडेड दिस टाइपिंग टेस्ट। इस टाइपिंग टेस्ट में उनको इंक्लूड किया गया है। आगे दिया गया है सिमिलरली डेस्ट फॉर दी 173 कैंडिडेट्स ऑफ सिलेक्शन पोस्ट फेज 9 एग्जामिनेशन, जिसमें देखिए अलग अलग दिया गया है, आप देख लेंगे। अरेंज्ड ऑन दिस डे देयरफॉर ऑल कंसर्न कैंडिडेट में चेक आवर वेबसाइट फर्दर। मतलब आपके यहाँ पर ई कॉल लेटर के लिए आप इसकी वेबसाइट को चेक करते रहें। एडमिट कार्ड के लिए आपका जो है टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा, ठीक। ये भी आज का जो है आपका ये नोटिस है, आप देख लीजिए 5 तारीख का इंपॉर्टेंट नोटिस है। किसी भी और अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।